अरे अरे इस सरपवा कहाँ छीट रही हो? जब दिया है डिटर्जेंट डालने वाला ये दिया हुआ है तो इसमें क्यों डाल रही हो सारा? देखिए गाइस, इसमें ऐसे डाल दिया कपड़ा। अरे तुम्हारे पास दिमाग नहीं है क्या? हम लोग यूपियंस है, यहाँ डालेंगे हम लोग का वॉशिंग मशीन खराब हो जाएगा, यहीं डालेंगे। यूपियंस? अरे दादा रे मोरी मैया, हो सकते हैं तो यूपियंस काहे नहीं हो सकते हैं? हाँ भाई, तो अब भाई तो इसी में डालेंगे। इसी में डालेंगे ना। बहुत मेहनत करनी पड़ती होगी इसको, ऐसे खींचना पड़ता होगा, फिर इसमें डालना पड़ता होगा। और नहीं तो क्या, मेहनत नहीं लगती है, इतना टाइट है, कौन खोले जाके इसको? और उससे बढ़िया यूपियंस लोग क्या करते हैं, इसे उठाते हैं, ऐसे चीट देते हैं। यूपियंस है कि नहीं? हाँ। अरे वाह, आप लोग भी बताइए, आप लोग भी क्या मशीन में कपड़े ऐसे यूपियंस की तरह धुलते हैं या फिर केवल मैं? नहीं, सब यूपियंस, जितने यूपियंस है जल्दी कमेंट करके बताएं। जिंगल लाला।